کے بازیگر، زبان کے جادوگر، پولیس کے پیارے، جیلروں کے دلارے، چال شوبراج کے گرو، نٹور لال کے چیلے، چوروں کے راجا، ٹھگوں کے مہاراجا، شری کشن جی مہاراج جیل محل میں پدھار رہے ہیں۔ یہ کون سا جیلر ہے پیٹر؟ بے لگام جیل ہے گرو۔ بے لگام جیل؟ انڈی، یہاں کا جیلر بھی لینے آ رہے اپن کو؟ لگتا ہے گرو سواگت بھاشن یاد کر رہا ہے جیلر۔ جب 15 سال کی عمر میں پہلی چوری، 3 سال بچوں کی جیل، بیجی چوری، 2 سال احمد نگر جیل، ٹھگی کر کے بھاگا پکڑا گیا 1.5 سال کی سزا، 6 مہینے میں جیل توڑ کے بھاگا پکڑا گیا 7 سال کی سزا، پھر فرار ہوا پکڑا گیا تو 10 سال کی قید کڑک۔ ارے باپ رے باپ، یہاں سے بھی بھاگا اور اب یہاں لایا گیا ہے۔ سرس، بہت سرس۔ بھائی کشن لال، لگتا ہے تم دوڑتے ہوئے ہی پیدا ہوئے تھے۔ اپن نئے صاحب، اپن کی ماں دوڑ رہی تھی جب اپن پیدا ہوا۔ ماں دوڑ رہی تھی؟ پانچ والے کی مرغی چرا کے دوڑ رہی تھی۔ مرغی چوری کر کے؟ ہاں مرغی چوری کر کے۔ اس کی نانی نے بولا تھا کہ مرغی کا سو پیے گا تو بوائے بہت سالڈ نکلے گا۔ سرس، بہت سرس۔ کشن لال، تم سے مل کر بہت خوشی ہوئی۔ بولا بیچے صاحب، جیل توڑنا ایک آرٹ ہے اور اس آرٹ کا میں کنگ ہوں۔ اس بات پہ یہ پھول آپ کے لیے صاحب۔ لیلا صاحب، دنیا بھر کے جیلر کو اپنے پھول دیا کیا؟ ناسک کے جیلر کو بھی دیا تھا اور اس کے بعد وہ سونگا اور 20 سیکنڈ کے بعد بے ہوش ہو گیا۔ اور اپن کل تھی کشن لال، آج تک یہ وقت کوئی دوا نہیں بنا جو اپنے کو بے ہوش کر سکے۔ ہاں، اور اس جیل سے بھاگنے کا سوچ نکال دے دماغ سے۔ سکم؟ ہاں، کائی کو؟ اتلا ماتے کی اپن کا بہت بڑا ریکارڈ ہے، آج تک اپنا جیل توڑ کر کوئی بھاگ نہیں سکا۔ ارے فکر مت کرو، تمہیں فکر جرا پر نہ کرو، اپن نے ورلڈ ریکارڈ توڑا ہے، آپ کا بھی توڑ دیں گا صاحب۔ دیکھتے ہیں کون کس کا ریکارڈ توڑتا ہے۔ تارو کے مارو۔ اے بھائی، لے جانے 12 نمبر میں گالی دے۔ پلیز ہیلپ ا بلائنڈ مین سر، پلیز ہیلپ ا بلائنڈ مین سر۔ اے بابو جی، آپ بتا سکتے ہیں یہ محلہ کہاں ہے؟ دیکھ نہیں سکتی، اپن بلائنڈ ہے، اندھا۔ اوہ، تو آپ سور داس ہیں؟ ہاں، ہم تو ایک دم دھوکا کھا گئے تھے۔ اچھا چلتے ہیں۔ جاتی کدھر ہے؟ اپن ہی تو ہے وہ۔ کون؟ وہی تمہارا رام غلام۔ ارے تو آپ پڑھ سکتے ہیں، اس کا مطلب دیکھ بھی سکتے ہیں؟ شرم نہیں آتی دنیا کو دھوکا دیتے ہو؟ دھوکھا نہیں ڈارلنگ، بزنس۔ پارٹنر بنو گی؟ چل ہٹ، 420 کہیں کا لوز کریکٹر۔ اے کشان، اپنا بھائی ہی سڑ رہا پروگرام ہے کیا؟ آپ بڑھو، ابھی تک سڑ رہا ہے، دیکھ بولتا بہت اچھلتا تھا سارا، ایک دم پھر پڑتا تھا۔ ہاں ہاں، تھوڑے دن کے لیے آئے لاؤ کیا بڑھو؟ اب میں وڑا پاؤ کھا کھا کے سوکھ گیا ایک دم یار، یہی سڑنے کا پروگرام ہے کیا یار؟ کیا کروں یار، پچھلی جیل سے بھاگنے کی پوری تیاری کر چکا تھا، سیدھا یہاں ٹرانسفر کر دیا۔ ابے بھوشانہ بن گئے، لے لو بھوشانہ بن گئے، کیا کسی کی محنت کی قدر نہیں کرتے، صاف خبری گھسے لے اندر۔ ٹریفک بہت بڑھ گیا ہے،
हम सोचा कि जरा पुलिस का हाथ बटाएं, थोड़ा ट्रैफिक कंट्रोल करें। भैया दादा पीछे पुलिस पड़ी, उन लोग को कंट्रोल करो जरा, वो पीछे देखो देख। कहाँ? अरे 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 किसान कहाँ छोड़ के बिना। क्या क्या देखा? इधर नहीं नहीं इधर उधर नहीं नहीं इधर उधर उधर नहीं सर इधर नहीं नहीं पक्का इधर गया। मेरे को गांडा बनाता है नहीं, मैं नहीं, सब सर, जानता हूँ। चलो इधर भी हो सकता है सर। नहीं उधर ही गया, उधर गया पक्का। अरे बड़ू कितना माल है तेरे खीसे में? हा? अरे बाबा एक बार कह दिया ना तेरा काम हो जाएगा तो हो जाएगा, दिमाग नहीं चाटो। जा बच गया तू, नहीं तो तेरी चट्टी उतार लेता माए। चल डाल ये रही तीन रानी। अरे तीन नहीं, ये देखा पांच रानिया। पांच रानिया किधर की? पांच देशों की पांच रानियां एक राजा की तलाश में है। कोई माई कराल जो स्वयंवर में धनुष तोड़ के रानियों का हाथ पकड़ने की ताकत रखता हो? यार नाटक बनी, आइटम कौन है? अरे आइटम नहीं छकड़िया लोग हैं, ये हम और तोरी अकलौती भाभी मिसेस भैया कुमार ने पसंद किया है तोरी हिफाजत तोरी शादी के लिए। शादी हमारी काहे को? शादी में काहे काहे के लिए, बस पसंद किया है। आज से तोरा सरकारी ससुराल जाना बंद और असली ससुराल जाना शुरू। क्या बोल रही भा? घर पर क्या भाड़ में इधर ही मस्ती कर दी क्या? खबरदार जो इधर कुछ किया तो अपन ड्यूटी पे है। अरे यार तेरे को भी अभी जाने का था क्या? क्या बात यार, क्या पोरगी बटाई रे किशन। भाई चुप बैठना भाई, क्या बोल रहा यार? ए, चिपकने का नहीं, अलग अलग पिक्चर नहीं चालू करने का क्या? ये पब्लिक का जगह है। हाँ लाइसेंस निकाल, लाइसेंस। अरे बाप अभी तक तो शादी नहीं किया अपने, क्या तो इधर क्या कर रहे है? प्रोग्राम बना रहे है, शादी का प्रोग्राम बना रहे। तू नहीं सुधरेगा, तेरा तो चलन बनाना ही पड़ेगा। अरे यार तू चलन वलान छोड़ना यार, काय को पकड़े ला अपन। ये क्या है? ये भैया दादा देख अपन ड्यूटी पे, अपन हाथ में लगा था ड्यूटी पे। उधर रख उधर रख उधर रख। हाँ ड्यूटी। अच्छा दे आना क्या? कल फिर आना, अपन का ड्यूटी इधर ही छे आना। ओटे की प्यास हूँ तेरी तलाश हूँ जल जिगर। अरे आप है कौन जी जो हमारे घर में हबड़ा मेल की तरह घुसी चली आ रही है? आई तोरा प्यार से बोलो, तुम कैसा नौकरानी है? नौकरानी? अरे आप किसके घर में घुसी चली आ रही है? अपने घर में। अपने घर में? ऑफ कोर्स ये भैया कुमार का घर नहीं। हाँ है तो? तो वो हमारा हस्बैंड। क्या क्या क्या? हमारा पार्टी देव। क्या कहा पार्टी देव? ऑफ कोर्स। अरे आप कोर्स की बच्चे? लुक माय हस्बैंड, तुम्हारा होते हुए हमारा घर का अंदर हमारा कितना इंसल्ट। तुम पहला काहे को नहीं बोला कि तुम्हारा घर का अंदर ऐसा छुड़ैल रहता है? छुड़ैल? हाँ? मैं बताती तुझे छुड़ैल क्या होती है। निकल यहाँ से कल मुही। नो मारा मारी है। कल मुही इधर। केमो निर्लज्ज है रे बाबा। आये दूसरा जी साकर बनेगी। अरे घर कहाँ जा रही है कल मुही? बाहर जाने का रास्ता वो है, इधर आ झाड़ू से उतार दे हम तेरी भूत। अरे रुक तेरी तो मैं चटनी। भैया दादा हे प्राणनाथ। हे प्राणनाथ आप काहे हर रोज ही नया नया रूप धर के हमसे हर बार ही पाप करवाते हैं, अब तो ऐसा ही धोखा में पड़ जाते हैं। अब क्या करें, इतने बड़े एक्टर हैं मगर दुनिया में कोनो कदर नहीं है। फिल्म स्टूडियो में जाते हैं तो चौकीदार बाहर रोक के हमरा रोज पानी उतार देता है, और नया नया गेटअप करके जब घर आते हैं तो बीवी झाड़ू मार के मेकअप उतार देती है। अब घर चलिए ना। दुखता है मगर ये औरत का रूप धरने का क्या जरूरत है? आहिस्ते आहिस्ते, कोनो शौक नहीं हमको औरत का रूप धारण करे के, ये सब तेरे लाडले किशन के लफड़ा में हुआ है। हाय भैया क्या हुआ हमरे किशन बा को? अरे कुछ हो नहीं हुआ, इसे समझो आज उसकी तकदीर बन गई। हम लोग कितना दिन से ट्राई मार रहे थे कि उसकी शादी हो जाए, मगर कोई छोकड़िया ही पसंद नहीं आती थी उसको, मगर आज बहुत सही छोकड़िया मिली है।
अरे यार तुम क्या बोले हमरी कुछ समझ में नहीं आ रहा है। सब कुछ समझा देता हूँ भैया दादा, आकर बैठो तो समझा देता हूँ सब। का अब देख, अरे देख ये कौन अपुन, ये वो अपुन अंदर वो बाहर, ओके अब वो बाहर वाले को अपुन ने अंदर कर दिया, अपुन जो अंदर था वो बाहर हो गया, समझा। अभी अपुन बाहर है वो अंदर है, बाहर के लोग समझ रहे ले कि अपुन अंदर है वो बाहर है, समझ रहे ना, समझ रहे ना मैं क्या बोल रहा हूँ। हम तो समझ रहा हूँ मगर तुम नहीं समझे। क्या नहीं समझा? मतलब ही कि ये तोरी ईना मीना डीका जैसी छोकड़िया नहीं है, ये गांव की छोकड़िया है। पहले तो दिल देती नहीं है और अगर देती है तो साथ में जान भी दे देती है। अगर किसी दिन उसको असलियत का पता चला ना तो अपनी जान दे देगी या तोरी जान ले लेगी। असली बात मालूम इचने पड़ेगा, वो अंदर है। कभी तो बाहर आएगा तब का होगा, इसलिए कहते हैं भैया मोरे भूल जाओ उसको। भूल जाओ, पहली बार किसी से प्यार किया भूल जाओ उसको। अरे बॉडी से सीधा दिल में आग उतर गया है, दिल में दिल में। आग दूर से अच्छी लगती है भैया, जब करीब जाके खेलोगे ना तो ये सब जल जाएगा। अरे वो दूसरे की अमानत है। ठीक है दूसरे की अमानत है, छोड़ देंगे, मगर वो जाना नहीं चाहती। काहे नहीं जाना चाहती? क्योंकि वो अपुन को राम गुलाम समझती। मगर तुम अपने आप से पूछो, तुम राम गुलाम हो नहीं किशन हो तुम? तो इसका मतलब मैं अंदर जाऊं? यही तो प्रॉब्लम है, मगर हम भी बहुत बड़ा नाटकबाज हैं। अगर हम उसको यहां से नहीं भगा दिया तो तोरी कसम हम अपनी दाढ़ी मुंडाई देंगे। दाढ़ी? हाँ दा अलक निरंजन, अलक निरंजन हरदुख भंजन, आप कांजन दांत कमंजन, दांत कमंजन कान का कंजन, दुख की हर दवा मुट्ठी में भरकर हम तेरे द्वार पर आए हैं। आ जा बेटी जल्दी आ, साधु साधना छोड़कर सीधे तेरे पास आया है। आइए आइए महाराज आइए, अवश्य आइए। वाह आइए आइए, सुंदर अति सुंदर, वाह। बैठिए ना महाराज, बैठिए बैठिए बिराजिए। पहले आंख मिलाकर अपना हाथ दिखा पुत्री, हम तेरी हथेली की खिड़की से झांक कर तेरे भविष्य का दृश्य देखना चाहते हैं। हाँ? तो देखिए महाराज, और जल्दी से बताइए हमारे भविष्य में क्या लिखा है। वाह हाथ तो बहुत अच्छा है। हाँ? मगर हाल अच्छा नहीं है। हाँ? अर्थात जो तेरा है वो तेरे पास नहीं है, जो तेरे पास है वो तेरा नहीं है। इसलिए पूरब की ओर जा, वहीं देख जहाँ खोया है। लेकिन महाराज हमने तो जो खोया था वो पा लिया है, अब कहीं जाने की जरूरत नहीं है। तुझे नहीं है मगर उसे है, वो जिसे हम नहीं देख सकते मगर वो हमें देख रहा है। नहीं तुझे जाना ही पड़ेगा पुत्री, ये देख तेरे हाथ में राहु की रेखा है, लौट जा जहाँ से आई है। नहीं हमने कसम खा रखी है महाराज, अब हम अकेले वापस नहीं जाएंगे। नहीं जाएगी तो पछताएगी, तुम्हारे मिलन में ही जुदाई का गिरह वर्तमान है, और गिरहों का कमीनापन तो तुम अच्छी तरह जानती हो, सर्वनाश हो जाएगा उसका जैसे तुम चाहती हो। नहीं नहीं महाराज ऐसा मत कहिए, ऐसा मत कहिए, उनके लिए तो हम अपना जान भी दे सकते हैं। ठीक है हम आज ही गाँव वापस लौट जाएंगे, मगर उन पर हम आज नहीं आने देंगे। क्या बात है दीदी, कहाँ लौट जाओगी? ये राहु और केतु के बीच में शनि कहाँ से घुस आया? अरे अपुन के घर में खड़ा हो कि अपुन को शनि बोल रहा है? ठहर अभी तेरी खोपड़ी उड़ाता हूँ। हे गंगा मैया ऐसा मत बोल, तू मुन्ना बहुत पहुँचे महाराज हैं ये। हम अभी बताते हैं वो जिससे ये इतिहास की क्लास छोड़कर बोल राधा बोल देखने गया था कि नहीं। महाराज की जय हो, उस्ताद को मत बताइएगा। हम प्रसन्न हुए, अच्छे दोस्त बनाओगे तो फायदे में रहोगे। जाओ अपने उस्ताद से कहो हमने कमाल कर दिया है, चादर लाए थे उसको रुमाल कर दिया है। अरे भैया दादा। हाँ कांता। एकदम 420 है आप, क्या समझे थे? हमको उल्लू बनाकर यहाँ से भगा दीजिएगा, हम यहाँ से कहीं नहीं जाएंगे। हम अभी बता दें। वो तो किराए की है। आप जैसों को तो हम बहुत ठीक किए हैं गांव में। अरे नहीं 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 उसकी जरूरत नहीं है, पूछो क्यों? क्यों? हम पहले ही बहुत खा चुके हैं, किराए का है, दाढ़ी लेकर आना। अरे फिर रुक गए, आइए ना। अरे हिया कहाँ लेके चली आ रही हो? हमारा फिल्म प्रोड्यूसर के साथ अपॉइंटमेंट है। प्रोड्यूसर गया चूल्हे में, कैसे जाएगा फिल्म? जो जी में हम खरीदेंगे।
कितना सुंदर है। आपका नाम सुंदर है? नहीं। अरे हम साड़ी का बारे में कह रहे हैं, तनिक दाम पूछिए ना। इसका दाम कितना है? 400। 400। ये नाटक बंद कीजिए नट सम्राट, हम अपने लिए नहीं कांता के लिए पूछ रहे हैं। अरे कांता इसका क्या करेगी? अरे इसका नहीं साड़ी का, अरे खुद तो किराए का कपड़ा पहनकर एक्टिंग करते रहते हैं, और शादी का जोड़ा भी किराए का लगेगा का? अरे भाग्यवान, कांता को अपने गांव वापस लौट जाना चाहिए, अब उसकी और किशन की जोड़ी नहीं जम सकती। हाँ, काहे नहीं जम सकती? अरे का कमी हमरे किशनवा में, और कांता भी ना उसको बहुत मानती है। अरे नहीं बात, देखो तुम जो समझ रही हो वो नहीं है, जो नहीं समझ रही हो वही है। ओए की गल कर रहे हो सरदार जी, तुसी तो बिल्कुल ओई हो जो मैं समझ रही सी। हाँ अरे मगर आप हैं कौन? हाय ओ रब्बा, मैं कौन हूँ? ओए की हो गया है तेनू सरदार जी, अपनी स्वीटी नु नहीं पहचान दे? स्वीटी किते किते नहीं ढूंढिया मैंने तेनु, लंदन विच, कनाडा विच, पाकिस्तान विच, मैंनू की पता था तू मुझे इत्थे मिलेगा है? अरे क्या हो रहा है, कौन है ये? वही तो हम खुद पूछ रहे हैं, आप कौन है जी? गुस्सा ना कर, नाराज ना हो, अभी है ना मैं तेनु कभी नहीं पिटांगी है, चल चल कार चल चल। अरे किधर चल रही आप? अरे हाँ आप हमको कहाँ ले जा रहे हैं? अजय कार ले जा रही हूँ। एक गल दसो सरदार जी, मुझ में ऐसी कौन सी कमी थी जो तूने जाके दूसरी औरत कर लेती? दूसरी औरत? मोटी तेरी अकल तो ठिकाने है? ओए अकल ते मैं तेरे ठिकाने लगा दूंगी। हाँ मैं ऐवे गल नहीं कर रही। हाँ जी ओ, ऐ देखो फोटो है, ऐ देखो है ना मेरे साथ सरदार जी की फोटो है, देखो देखो। अरे 3 साल पहले लंदन में हमारी मैरिज हुई थी। हाँ ये तो हम हैं। सरदार जी तुसी एनु कुछ कहंदे क्यों नहीं है? अरे पूछो पूछो इसको कि इसके पास कोई फोटो छोटो है, कोई प्रूफ? हाँ, तुम्हारे पास हमरा तुम्हारा ऐसा कोई फोटो है? फोटो तो हम बनाते हैं तुम्हारा। कोट चिल्ली खबरदार, जो मेरे सरदार नु हाथ लगाए जाए जा, अरे जा चटनी बना देंगे तू कर चटनी बनाई है छोटी हां भाई यार दो दो गुत्थे डाल के अरे यार अरे यार अजी सब आगे चलो जल्दी करो। अरे बाजू कसो आई जी सब आ रहे हैं। लगता है जेल का रिकॉर्ड चेक करने से पहले तुम्हारे दिमाग का रिकॉर्ड चेक करना पड़ेगा जेलर दिलदार सिंह बेजोड़। मैं गारंटी देता हूं तेरे कुछ नहीं होगा, चल तू यहां से। तेरे जैसे 2-4 जेलर अगर इस देश में और हो जाएं तो सारे देश का कबाड़ा हो जाएगा। सारे जो क्रिमिनल हैं वो महात्मा हो जाएंगे, और जितने भी महात्मा हैं वो क्रिमिनल। गलत आदमी बाहर और बाहर के आदमी अंदर। साहब मेरा रिकॉर्ड तो एकदम क्लियर है। बंद कर क्या रिकॉर्ड, रिकॉर्ड लगा रखा, रिकॉर्ड पे सुई अटक गई है क्या? आजकल के जमाने में सारा रिकॉर्ड सुनता कौन है? गाना में लोग रिकॉर्ड पे नहीं सुनते, कैसेट पे सुनते हैं, और तेरा कैसेट प्लेयर खराब हो चुका है जेल का। ठीक है मैं चला जाता। अरे हाँ ये तेरे कांता की निशानी ले से रख ले। अरे हमको तो अपने आप पर सलाम आ रहा है कि तुम जैसा आदमी जो टेलर बनने के लायक नहीं है, हम उसको इतना बड़ा जेल का जेलर कैसा बना दिया? हम तुमको जहर पिलाकर खुद खुदकुशी कर लूंगा। कमांडर पकड़ो, जेल में डालो, अंदर डाल दो, सबको बंद कर दो, चलो धकेलो। अरे ये क्या है? कुछ नहीं, बेहोश हो गया है। ओ, इसे जल्दी स्टेशन पहुंचा दो, कांता इंतजार करिए रामपुर की ट्रेन में। अरे फिकर नॉट किशन, हम जेलर को जेल में बंद करके आए ऐसे।